अस्सलामुअलैकुम। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, वेलकम टू MCPS ऑनलाइन क्लासेस। बच्चों, हम साउंड्स ऑफ वोवेल ए पढ़ चुके थे। आज हम करेंगे साउंड्स ऑफ वोवेल ई। सबसे पहले इसको एक बार रीड करेंगे। HEN हैन, हैन मिस मुर्गी। PEN पैन, पैन मिस पैन। नेक्स्ट TEN टेन, टेन मिस 10 मतलब 10। अब हम इसको नोटबुक में लिखना सीखेंगे। सबसे पहले साउंड्स ऑफ वोवेल ई हेडिंग डालेंगे, अपने पेन से बोलना, और उसके बाद नीचे लिखेंगे HEN हैन, PEN पैन एंड TEN टेन। सबसे पहले है HEN हैन की स्पेलिंग लिखेंगे, डॉट डला देना। उसके बाद आप लोग वर्क करोगे। हैन की स्पेलिंग लिखने सबसे पहले लिखेंगे स्मॉल लेटर H, फिर EN हैन। उसी के नीचे वापस अगेन HEN हैन लिखेंगे। ये पूरी लाइन फिल करनी है। उसके बाद नेक्स्ट स्पेलिंग लिखेंगे PEN पैन। उसके बाद नेक्स्ट लिखेंगे TEN टेन। ये वर्क आप लोगों को अच्छे से लर्न होना चाहिए और लाइन वाइज करोगे, सफाई से पास पास लिखना है थोड़ा वर्ड। ओके बच्चों, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।